भाई आज एक परफेक्ट पीसी बिल्ड रेडी करा है 90,000 रुपए के बजट में, जिसके अंदर ऐड करा है 5060 ग्राफिक कार्ड। तो चलिए कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं। इसमें यूज करा है इंटेल का i5 का 12 जनरेशन 12400F। मदरबोर्ड यूज करा है गीगाबाइट का B760M GAX DDR5 मदरबोर्ड है। वाईफाई ब्लूटूथ इनबिल्ट मदरबोर्ड में मिल जाएंगे 2 रैम स्लॉट का। उसके बाद में टी फोर्स की वल्कन रैम यूज करे 16 GB 6000 मेगा DDR5। स्टोरेज की बात करें 512 GB NVMe SSD स्टोरेज यूज करें। ग्राफिक कार्ड रेंडरिंग के लिए RTX 5060 ग्राफिक कार्ड यूज करें। पावर सप्लाई गीगाबाइट की 650 वोल्ट 80+ सिल्वर यूज करे। 7 फैन का कैबिनेट जो कि कोको का Z11 आता है 7 फैन के साथ में। बिल्ड होने के बाद लुक प्रॉपर बहुत ही शानदार लगने वाले हैं। पीसी बिल्ड अगर आपको बाय करना है ये वाला 90,000 रुपए में, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो दिए गए नंबर पर, रिक्स ऑफ इंडिया से।